हे व्हाट्सअप गाइस, तो कैसे हो आप लोग। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एजे मोटर ब्लॉग। तो गाइस आप लोगों को जैसे कि पता है हमारे पास SP125 है और इसका जो पीछे का जो टायर है बहुत ही ज़्यादा पतला है। हमने सोचा इसका जो टायर है पीछे का हम लोग उसको एक्सचेंज करें, तो इसमें स्लिप होने का चांस बहुत ही ज़्यादा रहता है और पतला टायर होने के कारण इससे लुक भी बहुत बेकार दिखता है और इसीलिए हमने सोचा जो इसका टायर एक्सचेंज किया जाए। और पहले इसमें जो टायर था 80 बाय 90 बाय 18 का टायर था और अभी जो हमने टायर लगाया MRF का 90 बाय 90 बाय 18 का। और पहले भी ऐसा ही ना, पहले भी जो टायर था वो भी MRF का ही था और अभी हमने जो टायर लगाया वो भी MRF का ही है और इसका साइज़ है 90 बाय 90 बाय 18 का। और हम लोग टायर कहाँ से एक्सचेंज किया और इसका प्राइस कितना है हम लोग वीडियो के एंड में बताएंगे और वीडियो को आप लोग एंजॉय कीजिए। सो गाइस आई होप कि आप लोग वीडियो एंजॉय किया। तो गाइस इस टायर का एक्चुअल प्राइस है 2100। हमने पेमेंट किया 1100। पुराना टायर देने के बाद हम लोगों को 1000 रुपया सेव हुआ। और गाइस ये जो दुकान है तेतुलिया कॉलेज का एकदम सामने ही है। आप लोग अगर आपका SP125 का टायर एक्सचेंज करना चाहते हो, इसका जो एड्रेस है हम लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे। आई होप कि गाइस आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा और अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। तो